Recording in progress. So we are going to see the Doppler effect in light. Light का Doppler effect देखते हैं. तो जैसा कि हमने sound में भी सीखा था, अगर source जो है approaches to the observer, frequency increases and a source recedes, goes away, frequency received will be decreasing. Similarly here also, if any light source comes towards the observer, frequency goes up, wavelength goes down, because unke wavefronts jo hai unka jo hai either they will arrive earlier or late. Dur jayenge to wavefront late aayenge to usse wavelength banegi apni, hai na. To ya fir hum crest and trough ke usme bhi, ya fir hum unko crest and trough ke usme measure kar sakte hain transverse wave. So when the source goes away, to हमें जो वेव्स हैं उनके जो ट्रफ या क्रेस्ट है वो हमें लेट मिलते हैं. वेवलेंथ बढ़ जाती है, फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है, वाइस वर्सा अपरेंट फ्रीक्वेंसी. तो सेम थिंग आर हैपनिंग हियर आल्सो, सोर्स मूव्स अवे फ्रॉम द ऑब्जर्वर, देन वेव फ्रंट्स हैव टू ट्रेवल लार्जर डिस्टेंस टू रीच द ऑब्जर्वर. टाइम टेकन बिटवीन अराइवल ऑफ टू सक्सेसिव वेव फ्रंट इज greater than it is at source. मतलब source पर जो wavefront release हो रहे हैं वो उनका time कम है but इधर पहुंचने पर late हो रहे हैं. तो उसी से wavelength corresponding to that wavelength will be decided to wavelength or frequency. तो frequency received by observer is smaller. Wavelength का wavelength बढ़ जाएगी तो frequency कम हो जाएगी. This is known as the Doppler effect, है ना. जब सोर्स टूवर्ड्स या आवे जा रहा है तो वेवलेंथ डिक्रीजेस, वेवलेंथ चेंजेस और फ्रीक्वेंसी चेंजेस, दैट इज कॉल्ड डॉप्लर इफेक्ट, सिमिलर टू द साउंड. ठीक है. नाउ दिस डिक्रीज इन द फ्रीक्वेंसी रिजल्ट इन द इंक्रीज इन द वेवलेंथ, है ना. फ्रीक्वेंसी कम हो रही है दूर जाने से तो वेवलेंथ बढ़ रहा है, विच इज कॉल्ड रेड शिफ्ट. देखो अगर हम स्पेक्ट्रम देखें कलर का वेव जो है ना, तो अगर वेवलेंथ बढ़ रहा है तो वी आर गोइंग टुवर्ड्स रेड. रेड कलर का वेवलेंथ ज्यादा होता है, वायलेट का कम होता है. तो इफ वेवलेंथ गोज अप वी आर शिफ्टिंग टुवर्ड्स रेड. हमें जो कलर है, कलर ऑफ लाइट ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, अगर आप किसी गैलेक्सी को ऑब्जर्व करो या किसी स्टार को ऑब्जर्व करो तो इफ उसका कलर जो है रेड की तरफ शिफ्ट हो रहा है, इट मीन्स इट इज रिसीडिंग, गोइंग अवे. तो इजी टू रिमेम्बर, recedes mean going away or redshift, both start from R. Receding mein redshift milta hai. Going away means it will give you more bigger wavelength. Aap dekhenge, suppose uska aapne observe kiya yellow color mil raha hai aapko us particular galaxy se. After 1 month you are seeing orange, after 2-3 months red color, hai na. It means it is moving away. But if you find green, it is appearing to be green, hai na, or bluish, then it is the other way. Blue shift usko bolte. Theek hai. When source moves towards the observer, then wavelength received is smaller and it is called blue shift. We are coming towards the blue color. Matlab color ka jo pattern over the period of time is shifting towards the blue or violet. But it is not called violet shift, it is called blue shift. And red shift means receding. ये याद कर लो तो blue shift अपने आप समझ में जाएगा. Receding means going away and red shift means wavelength increase. दोनों R, both the alphabets are R. Receding में red shift. Clear? If you want to calculate how much is the wavelength, how much is the shift in the wavelength or change in the wavelength over the period of time, or अगर हमें पता लग गया है इतना वेवलेंथ हो रहा है, इतना शिफ्ट हो रहा है, इतना चेंज हो रहा है, तो हम स्पीड भी निकाल सकते हैं. लेट्स सी व्हाट इज द फार्मूला. फार्मूला देखते हैं, हाउ टू फाइंड आउट द स्पीड ऑफ द डिस्टेंट लाइट इमिटिंग सोर्सेस. तो देखते हैं यहाँ तक. ओके, क्लियर? यस सर, यस सर. डॉक्टर same change in wavelength or frequency is obtained if observer is moving and source is there, rest at rest.
तो इसमें क्या होता है, सिमेट्रिकल होता है। अगर आप ऑब्जर्वर को मूव करो सेम स्पीड से तो सेम इफेक्ट मिलता है, जबकि साउंड में ऐसा नहीं है। साउंड में सेम स्पीड से अगर सोर्स मूव कर रहा है तो चेंज इन द फ्रीक्वेंसी डिफरेंट। इफ सोर्स को रेस्ट में कर दो, ऑब्जर्वर को मूव करो सेम स्पीड से टुवर्ड्स इट, तो शिफ्ट इज डिफरेंट, चेंज इज डिफरेंट, बट यहाँ पे सिमेट्रिक है। अदर ऑब्जर्वर मूव्स और सोर्स मूव विद द सेम स्पीड, वन इज अटैच्ड अदर इज मूविंग, सेम चेंज इज ऑब्टेंड, देयरफॉर दिस इज सिमेट्रिक। ये डिफरेंस है, देयरफॉर इट इज सिमेट्रिक। साउंड वाला सिमेट्रिक नहीं है, उसमें हमने कैलकुलेट भी किया था, सेम स्पीड रखने से डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ मिल रही थी, डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज मिल रही थी, विच इज कॉल्ड अपरेंट फ्रीक्वेंसीज, है ना। तो दिस इज वन डिफरेंस इज देयर, इट इज आइडेंटिकल, अदर सोर्स इज मूविंग और ऑब्जर्वर इज मूविंग। तो फार्मूला ये है, देखो एनसीईआरटी बुक में दे आर गिवन फार्मूला, जिसमें फ्रैक्शनल चेंज इन द फ्रीक्वेंसी, फ्रैक्शनल चेंज in the frequency is given by delta f upon f, ye change hai upon original frequency, actual frequency is equal to v radial upon c. radial means, I will explain you v radial kya hai, which is also equal to change in wavelength upon original wavelength. Okay. मैग्नीट्यूड माइनस साइन हमने हटा दिया, एनसीईआरटी बुक में दे हैव गिवन माइनस, व्हिच इज क्रिएटिंग लॉट ऑफ कंफ्यूजन, वी विल सी सेपरेट, हम उसको सेपरेट डायरेक्शन निकालेंगे। देखो दिस इज द फार्मूला यूज व्हेन वी इज वेरी वेरी स्मॉलर देन स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है। कंडीशन ये, वी रेडियल का मतलब क्या हुआ, सपोज सोर्स इज गोइंग, ऑब्जर्वर इज हियर, source is going at some angle with the speed of source, uska component lena padega along the line, along the line you have to take the component which is called v radial. yahan pe likha hai, v radial is the component of source velocity along the line joining, so joining observer to the source. f and lambda are the initial or actual values, got it? sub terms clear hai? Yes, sir. Two numericals in the textbook. Both we can do it based on this formula. One is the solved example, we'll see. So delta f वगैरह change of frequency है, delta lambda is the change of wavelength. V radial अगर वो 90 degree पर है, तब radial component will be zero. It will not be, change will not be observed by the observer if 90 degree पे move करना। आप course में component निकालने की जरूरत नहीं पड़ती। Angles are such small angle, distance पे angle बहुत छोटे रहते हैं, तो वो automatically जो speed होती है वही radial हो जाती है। What is this? What speed should a galaxy move with respect to us so that sodium lines at 589 nanometer is observed at 589.6, तो ये 0.6 का वेवलेंथ बढ़ा है, वेवलेंथ बढ़ा है means source is going away, receding, wavelength is increasing, red shift हो रहा है, तो that will light separately, तो change of, ये formula लगा दिया हमने, जो ऊपर देखा था, change of wavelength कितना है 0.6, दोनों का difference देखो, 0.6 change हुआ wave. Recording in progress. All right. ये समझ नहीं आया, सॉल्व एग्जांपल है अपनी बुक का, तो रिसीडिंग हमने सेपरेट लिखा, माइनस प्लस, टेक्स्ट बुक में उन्होंने माइनस प्लस यूज करके, माइनस कम्स मींस रिसीडिंग, वो सब में कंफ्यूजन होता बहुत। वी नो इट इज गोइंग अवे, वी नो वेवलेंथ इंक्रीजेस, देयरफॉर रिसीडिंग, रेड शिफ्ट की तरफ जा रहा है। ठीक है, तो दिस पार्ट, दिस पार्ट ऑफ द फॉर्मूला वी यूज। वेवलेंथ बढ़ रहा है मतलब
रेट शिफ्ट हो रहा है, रिसीडिंग हो रहा है. गॉट इट और नॉट? यस सर. आर यू देयर? यस सर. ओके, ये सॉल्व एग्जांपल है और ये टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है. देखो वेवलेंथ दिया आपको, इमिटेड बाय हाइड्रोजन इन ए स्टार इज फाउंड टू बी रेड शिफ्टेड बाय 15 ए नॉट, एस्टिमेट द स्पीड विद द स्टार इज रिसीडिंग. तो ये 15 दिया ए नॉट, चेंज करने की जरूरत नहीं, ये भी ए नॉट कैंसिल हो जाएगा रेशो में. ये वैल्यू कर दी हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करके, वी के लिए सॉल्व किया, वी रेडियल या वी, यहाँ पे हमने रेडियल वर्ड यूज नहीं किया, सी से मल्टीप्लाई कर दिया. तो ये आपको क्वाइट ए हाई स्पीड मिल रही है ना, किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 686 है ना किलोमीटर पर सेकेंड. डायरेक्ट क्वेश्चन है, नो बिग डील इन दिस. गॉट इट? दीज टू क्वेश्चन आर गिवन इन एनसीईआरटी बुक ओनली, बट इसमें भी एक्स्ट्रा पॉइंट है. देखो फॉर जेई पॉइंट ऑफ व्यू और नीट पॉइंट ऑफ व्यू, एक्चुअल फुल फार्मूला है, इसी फार्मूले को उन्होंने छोटा करके दिया एनसीईआरटी बुक में. व्हेन स्पीड ऑफ सोर्स आर ऑब्जर्व इज लार्ज, वो उन्होंने कंडीशन क्या दी थी, वी इज वेरी स्मॉल एज कम्पेयर टू, बट इफ इट इज मूविंग विद अ लार्जर स्पीड देन विच फार्मूला वी आर गोइंग टू यूज, दिस फार्मूला. F dash is the apparent frequency, F is the actual frequency. Apparent frequency is given by F, 1 plus minus VR by C. VR is the radial component, short mein likha humne VR, divided by this term. If VR is much smaller than C, to ye formula, isi se wo upar wala formula banega, change of frequency upon F is equal to VR by C. To ye NCERT book mein jo hai, yahan se formula banaya unhone. ठीक है, दिस इज द एक्चुअल फार्मूला. ठीक है, फुल फार्मूला. तो इस पे क्वेश्चन था, देखो इन वन ऑफ द पेपर, आई थिंक जो ये पेपर में था, फ्रॉम दिस फार्मूला यू सी क्या दिया, ऑब्जर्वर इज मूविंग विद द स्पीड दैट इज हाफ ऑफ द स्पीड ऑफ लाइट टुवर्ड्स द स्टेशनरी सोर्स. तो टुवर्ड्स में फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, यहाँ पे प्लस लेना. देखो ये प्लस माइनस कैसे डिसाइड होगा, टुवर्ड्स में प्लस लेना है और जब डिस्टेंस कम हो रही है तो प्लस लेना है, इफ डिस्टेंस इंक्रीज इज माइनस लेना है. प्लस विल बी टेकन प्लस व्हेन डिस्टेंस इज डिक्रीज, डिस्टेंस इज बिटवीन सोर्स एंड ऑब्जर्वर डिक्रीजेस एंड वाइस वर्सा. ठीक है, माइनस कब लेना है, जब इंक्रीज हो रहा है तो टुवर्ड्स आ रहा है, तो फ्रीक्वेंसी अपरेंट फ्रीक्वेंसी विल इंक्रीज प्लस. और वीआर कितना दिया है, हाफ ऑफ द वीसी दिया है ना, तो यहाँ भी हाफ आ जाएगा, नीचे स्क्वायर है तो 1/4 आ जाएगा. इफ यू सिंपलीफाई इट कम्स टू बी 17.3 हर्ट्ज. कितनी थी एक्चुअल, 10 गीगाहर्ट्ज थी, नाउ इट गोज अप टू द 17.3 गीगाहर्ट्ज, हमें फ्रीक्वेंसी इंक्रीज मिल रही है. तो यूजिंग दिस फुल फार्मूला, ये वाला, तो इट इज नॉट गिवन इन अवर टेक्स्ट बुक, बट आई हैव गिवन यू फॉर कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू, यू कैन यूज इट. इसी फार्मूले से ऊपर वाला फार्मूला बन जाएगा, इफ यू सी, इफ यू सिंप्लीफाई इट यू विल गेट द फार्मूला गिवन इन एनसीईआरटी बुक obtained from this formula. All right. Are you there? Yes, sir. Yes, yeah. sir. Yeah. Okay. ये आपका डॉप्लर इफेक्ट भी हो गया, छोटा टॉपिक है थोड़ा. So it can, sometimes it is asked, most of the time it is not asked, but you should remember.
What are the points I told you? Now you can see the other phenomena called diffraction. देखो, diffraction क्या होता है? Diffraction का use, diffraction में when the light moves through the narrow slits, ऐसे narrow slits से अगर light जा रही है ऐसे, can you see here? आप इधर narrow slits से pass हो रही light, तो ये suppose ये इतने cut है, उतने ही image बननी चाहिए. उतनी ही कट से लाइट आनी चाहिए. बट व्हाट वी फाइंड इज इट इज लाइट इज स्प्रेडिंग व्हेन पासिंग थ्रू द नैरो स्लिट्स और नैरो होल्स एंड देयर इज द फॉर्मेशन ऑफ फ्रिंजेस आल्सो. कैन यू सी हियर, यहां पे ब्राइट फ्रिंज बन रही है, उसकी विड्थ डबल है एज कंपेयर टू द ब्राइट डार्क एंड इंटेंसिटी इज आल्सो ड्रॉपिंग. यहां पे इंटेंसिटी कम हो रही, देखो. तो दिस फिनोमेना when the light passes through the narrow slits, bending effect is observed. Slit size is very small as compared to wavelength of light. Bending of light passing through the narrow slits or narrow or sharp edges, it bends, and bending is more prominent when wavelength is comparable to size of the slit. This phenomena is called diffraction phenomena. Use of this phenomena in day-to-day life is about the resolving power of telescope, microscope, cameras and all optical instrument ke resolving power badhane mein kaam aata hai. Resolving means to see the image more clear. Theek hai, so this phenomena is useful in deciding that resolving power of instruments. How it works we'll see at the end, but what we see is that what is the diffraction, what is called condition for bright fringes and dark fringes here, and also what is the width of the center bright. Isko center bright bolte hain, inki width kitni hai. You can see one of the differences as compared to interference. इसमें फ्रिंजेस आर ऑफ अनइक्वल विड्थ है ना, इसकी विड्थ ज्यादा है बाकी की कम है. इंटेंसिटी आल्सो ड्रॉपिंग इन इंटरफेरेंस, इंटेंसिटी रिमेंस सेम फॉर द ब्राइट फ्रिंजेस. इसमें ब्राइट फ्रिंज की इंटेंसिटी ड्रॉप हो रही है, देखो यहां पर कम हो गई. दीज आर द टू फिनोमेना एंड डिफ्रेक्शन पैटर्न इज ऑब्टेन. डिफ्रेक्शन फिनोमेना इज ऑब्टेन बाय द सिंगल सोर्स ऑफ लाइट. इंटरफेरेंस में दो सोर्सेज होते हैं. दीज आर द थ्री फिनोमेना आई टोल्ड यू. You have to write four phenomena, at least between four differences between two phenomena. We'll see what are the other differences as compared to previous one. पहले तो diffraction define करते हैं ना. Bending of light around the corners of slit or hole and entering into the region of shadow. जो कि यहाँ पे source रखा है, तो light यहाँ तक होनी चाहिए बस. बट बेंडिंग इफेक्ट होता है, क्यों होता है वो भी देखेंगे अभी हम, है ना. तो शेडो में लाइट चली जाती, जहाँ पे शेडो होना चाहिए वहां पर. यहाँ पर भी देखो शेडो होना चाहिए था यहाँ पर और यहाँ पर, बट यहाँ पे लाइट पहुंच गई है बेंड होकर, है ना. तो बेंडिंग इफेक्ट एंड इट इज एंड ऑल्सो अल्टरनेट ब्राइट एंड डार्क फिंगर्स आर ऑब्टेन इफ वी पुट द स्क्रीन इन फ्रंट ऑफ इट. And it is more prominent when the slit size is comparable to wavelength. होता क्या, यहाँ पे देखो wavelets बनती है ऐसे. तो rays are perpendicular to wavelets. इस तरह से bend हो जाते हैं. यहाँ पर suppose एक ही wavelet बना narrow है. इस तरह से light bend होती है वहाँ पर. ठीक है. Very narrow slits है. You make the spherical wavelets and draw the arrows. So that is. That effect is seen prominently when the narrow slits are there. ठीक है, are you there? Yes, sir. Yes, sir. We are defined the diffraction condition भी कि narrow slits होनी चाहिए, narrow holes होने चाहिए, bending effect because
जो अनब्लॉक्ड पोर्शन रहेगा, यहाँ पे जो अनब्लॉक्ड पोर्शन है वेव फ्रंट का, वो अपने फिर से रीमिट करते हैं, दे रीमिट्स देयर वेव्स, है ना, तो बेंड होती है वहां पर, दे गो एज ए स्फेरिकल वन एंड वहां पर फिर हमें बेंडिंग इफेक्ट दिखता है, रे इज आर परपेंडिकुलर टू द वेव फ्रंट्स, सो लाइट बेंडिंग इफेक्ट इज मोर प्रोमिनेंट. डिफ्लेक्शन एट सिंगल स्लिट, सिंगल स्लिट से डिफ्लेक्शन हम लोग एक्सप्लेन कर रहे हैं, और कंडीशन देखते हैं इसमें मिनिमा एंड मैक्सिमा, यहाँ पे कंडीशन आर चेंज अगेन, न्यू कंडीशन विल बी ऑब्टेंड फॉर डार्क फ्रिंजेस एंड ब्राइट फ्रिंजेस बिकॉज दिस फेनोमेना इज डिफरेंट एंड इट इज एक्सप्लेन डिफरेंटली बाय द टू साइंटिस्ट फ्रेस्नेल एंड फ्राउनहोफर. दो साइंटिस्ट ने फ्रेस्नेल एंड फ्राउनहोफर दीज आर द टू साइंटिस्ट इन्वॉल्व हु एक्सप्लेन दीज फिनोमेना एंड गिव द कंडीशन फॉर ब्राइट एंड डार्क. तो ये आपका डायग्राम दिख रहा है. Let me see. Can you see diffraction at single slit diagram in which parallel beams of light are not यहाँ से parallel beam of light आई और ये आपका slit है, single slit है, ऐसे रहेगा. देखो जिसकी width a है, single slit की width a, the slit width. यहाँ पर बेंडिंग इफेक्ट दिख रहा है हमें दोनों साइड में होगा, वन साइड भी ऐसी. ये से ये यहाँ पर स्क्रीन है, देखो यहाँ पे दूर पे कहीं पे स्क्रीन है, ये सेंटर ऑफ द स्क्रीन सी है, पॉइंट पी इधर कहीं पर है. तो सिंस द स्क्रीन इज फार अवे तो रेज विल बी सीम्स टू बी गोइंग पैरेलल टू द पॉइंट, पॉइंट पी की जो वेव्स है रेज जा रही है, वेव्स जा रही है पैरेलल जाएंगे. तो दिस इज द सेंटर से जो एंगल बन रहा है थीटा, वो इज यहाँ से बन रहा है, नीचे से बन रहा है, फ्रॉम ऑल द पॉइंट्स, पॉइंट ऑफ द स्लिट एंगल आर थीटा विच इज कॉल्ड एंगल ऑफ डिफ्रेक्शन. थीटा क्या होगा, एंगल ऑफ डिफ्रेक्शन, यहाँ पे हमने लिखा है. लेट्स सी द इंट्रोडक्शन ऑफ दिस डायग्राम. रेफर डायग्राम इन विच पैरेलल बीम्स ऑफ लाइट फॉलिंग नॉर्मली ऑन ए सिंगल स्लिट एल एन, ये एल एन एन सिंगल स्लिट एल एन है, ऑफ द विड्थ ए इज शोन. डिफ्रेक्टिव लाइट गोज ऑन टू मीट एट पॉइंट एट स्क्रीन, एम इज द मिड पॉइंट ऑफ द स्लिट, ये है, सी द मिड पॉइंट ऑफ द स्क्रीन दिस साइड इट गोज, एंड वी वॉन्ट इंटेंसिटी एट पॉइंट पी, इंटेंसिटी एट पॉइंट पी ऑन द स्क्रीन. Theta is the angle of diffraction per point. ये theta angle of diffraction है, कहीं से भी लीजिए, it will be same. ठीक है. तो these are the points, introduction points of this diagram. Now we'll define one by one. Maximum intensity के लिए, minimum intensity के लिए, and center of the screen पर क्या मिला. देखो three points we are seeing. Center of the screen पे क्या होगा, देखो at center point C of the screen theta is zero, ये वाली ये point P इधर आ जाएगा C पर, तो theta is zero, है ना, तो C पर theta is zero, all the part differences are zero, theta zero है, सभी part differences भी zero है, all the parts of the slit contribute in phase, slits के जो सारे part points हैं, है ना, वहां से जो waves आएंगी सेकेंडरी वेवलेट्स बनेंगी वहां से, तो उनका उनका फेज डिफरेंस जीरो होगा, पार्ट डिफरेंस जीरो होगा सेंटर ऑफ द स्क्रीन पर. ऑल द पार्ट्स ऑफ द स्लिट कंट्रीब्यूट इन फेज, नो फेज डिफरेंस. तो सी इज द ब्राइट पॉइंट सेंटर मैक्सिमम, यहाँ पे जो सी आगे जाके स्क्रीन पे मिलेगा यहाँ पर, तो ये वाला पॉइंट होगा. देखो यहाँ पर कैन यू सी इट, ये यहाँ पे सी पॉइंट सेंटर में ब्राइट मिलती है, कॉल्ड सेंट्रल ब्राइट. सेंट्रल
CM, sorry, central maximum. CM. सेंटर में पार डिफरेंस जीरो होने की वजह से हमें सेंट्रल सेंट्रल मैक्सिमम मिल गई. नाउ मिनिमा की कंडीशन देखते हैं. वी कैनॉट यूज द फार्मूला, इंटेंसिटी वाला फार्मूला आया, इंटरफेरेंस वाला फार्मूला. दैट फिनोमिना इज डिफरेंट, दिस फिनोमिना इज डिफरेंट. यहाँ पे हमें फिर से फार्मूला बनाना पड़ रहा है, मिनिमा की कंडीशन डिराइव करनी पड़ेगी. तो देखो कैसे इन दोनों साइंटिस्ट ने, हाउ डिड वी डिफाइन द कंडीशन फॉर फर्स्ट मिनिमम. फर्स्ट मिनिमम कहाँ पे, कैन वी सी द डायग्राम. ये देखो फर्स्ट मिनिमम यहाँ पर है, फर्स्ट सेकेंडरी का डिस्कॉर्ड सेकेंडरी. ये आप सेंटर की तरफ जा रही लाइन, इससे एंगल थीटा. तो फर्स्ट मिनिमम के लिए हाउ डिड दे डिफाइन द, हाउ डिड वी get the first minimum. देखो condition for secondary minima, divide the slit in two equal parts. Slit को दो equal part में, M1 and M2. यहाँ पर देखो कौन से मंदिर, हाँ दो दो part ले लो, एक ऊपर वाला part और एक नीचे वाला part. एक part में M1 लिया हमने, दूसरे part में M2. ये distance a/2 पर लेना है हमें. Divide the slit in two equal parts, two equal halves, LM and MN, each of the size a/2. For every point M1 in the first half, there is point M2 in the second half at distance a/2. वहाँ से a/2 नीचे लीजिए, कोई ना कोई दूसरा point मिलेगा आपको. यहाँ पर M2 मिल रहा है, ठीक है. Distance कितनी है दोनों point, दोनों half के, कोई भी point ले लो ऊपर हाफ में और वहां से नीचे सेकंड हाफ में a/2 डिस्टेंस पे दूसरा पॉइंट. तो व्हाट हैपेंस, यहां से जो वेव जाएगी पॉइंट पी पर, उसका अगर वाइब्रेशन अप है तो यहां से जो जाएगी उसका वाइब्रेशन डाउन होगा. तो नेट इंटेंसिटी अगर जीरो हो गई वहां पर, वो पॉइंट सेकंड हाफ का वहां पर कंट्रीब्यूशन अपोजिट होगा. तो देयरफॉर दैट पॉइंट विल बी हैविंग जीरो इंटेंसिटी. पार्ट डिफरेंस बिटवीन एम, यहाँ पे देखो पार्ट डिफरेंस बिटवीन एम एंड M1 एंड M2 एट पॉइंट पी, M2P, ये देखो यहाँ से जाएगा M2P हो जाएगा, यहाँ से जाएगा M1P, ठीक है. दैट इज एक्स, थोड़ा स्पेस कम है, लेट मी जस्ट अ बिट ऑफ एवरीथिंग. देखो यहाँ से जो वेव गई और यहाँ से गई, दोनों का पार्ट डिफरेंस कितना हो गया, ये M2P माइनस M1P. तो उस पॉइंट P से आर्क लगा दो, यहाँ पर इतना सेम डिस्टेंस. तो दिस इज द एक्स्ट्रा डिस्टेंस, दिस इज द पार्ट डिफरेंस. अगर ये एंगल थीटा है, कैन यू सी, शैल आई मेक इट बिगर, तो दिस विल आल्सो बी थीटा. यहाँ से हमने, यहाँ से ये पॉइंट जो था ज्वाइन कर दिया, दिस विल बी वेरी क्लोज टू 90 डिग्री. राइट एंगल ट्राइंगल बनेगा, तो साइन थीटा विल बी एक्स अपॉन, यहाँ पे लिखो मैं, साइन थीटा विल बी एक्स अपॉन a/2. एक्स इज इक्वल टू a/2 साइन थीटा, कैन यू सी, दैट इज द पार्ट डिफरेंस. वो हमने यहाँ पे यूज किया, देखो एक्स इज इक्वल टू a/2 साइन थीटा. इफ दिस पार्ट डिफरेंस इज λ/2, तो वहां पे डार्क पॉइंट मिलता है. इनफैक्ट ये जो पार्ट डिफरेंस है, इट इज λ/2. पॉइंट पी विल बी डार्क. देखो फॉर पॉइंट पी टू बी डार्क, दिस पार्ट डिफरेंस एक्स इज इक्वल टू a/2 साइन थीटा शुड बी λ/2 डार्क होने के लिए, और वी गेट a साइन थीटा इज इक्वल टू 1λ. फर्स्ट मिनिमा के लिए a साइन थीटा इज इक्वल टू 1λ. मतलब फर्स्ट हाफ की जो वेव्स हैं उसकी इंटेंसिटी सेकंड हाफ की वेव्स कैंसिल कर देंगी. कन्विंस और नॉट, यहां पर मैं, आई वांट टू राइट इंटेंसिटी ऑफ फर्स्ट हाफ एंड विल बी कैंसिल्ड बाय सेकंड हाफ. दैट पॉइंट आई वांट टू राइट. इन फैक्ट कैन आई राइट हियर,
Yeah. हाँ लिखा तो था मैंने. Yes लिखा हुआ है. Okay no problem. यहाँ पे देखो लिखा हुआ है. Means intensity of M1 is cancelled by M2. ऐसा लिखा है क्या? Okay. Can you see? यहाँ पर फर्स्ट हाफ की जो वेव्स होती है उनकी इंटेंसिटी सेकेंड हाफ की वेव्स कैंसिल कर देती है, इसीलिए वहां पर डार्क मिलता है. आर यू देयर? यस सर. तो इसमें जितनी भी वेव्स होंगी, देखो यहाँ से जितनी वेव्स होंगी, यहाँ पे कोई पॉइंट नीचे ले लो, उसके नीचे एक और होगा, वो इसकी कैंसिल करेगा, यहाँ पे ऊपर होंगी, इसकी जो वाइब्रेशन नीचे होंगी ऊपर, तो फर्स्ट हाफ की इंटेंसिटी सेकेंड हाफ की वेव्स कैंसिल कर देती है. तो यहाँ पर, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ इंटेंसिटी ऑफ फर्स्ट हाफ, इंटेंसिटी ऑफ इज कैंसल्ड बाय सेकेंड हाफ. नाउ इस सेकेंड मिनिमा कैसे मिलेगा? व्हाट अबाउट दिस? ये वाला इसका क्या एक्सप्लेनेशन है? फर्स्ट का तो हमने देख लिया, फर्स्ट हाफ की इंटेंसिटी सेकंड हाफ ने कैंसिल कर दी. सेकंड मिनिमा के लिए देखो, तो सेकंड मिनिमा के लिए उन्होंने बोला कि दो दो पार्ट में डिवाइड करो, चार पार्ट में डिवाइड करो, और सेकंड हाफ स्लेट वेट इज डिवाइडेड इनटू फोर इक्वल पार्ट्स. इंटेंसिटी ऑफ फर्स्ट इज कैंसिल्ड बाय दैट ऑफ सेकंड पार्ट एंड इंटेंसिटी ऑफ थर्ड इज कैंसिल्ड बाय फोर्थ. चार पार्ट में डिवाइड करना है उसको. फर्स्ट पार्ट की इंटेंसिटी सेकंड पार्ट से कैंसिल होगी, थर्ड की फोर्थ से कैंसिल होगी. तो उसकी कंडीशन क्या मिलेगी? देखो अभी हमने फर्स्ट पार्ट में एन वन ले लिया, सेकंड पार्ट में एन टू ले लिया, डिस्टेंस ए बाई फोर पर, क्योंकि फोर पार्ट में डिवाइड किया हमने, किसी भी पॉइंट से नीचे ए बाई फोर पे ले लो. तो साइन थीटा, यहाँ पे देखो साइन थीटा विल बी एक्स अपॉन ए बाई फोर. साइन थीटा इज एक्स अपॉन ए बाई फोर. क्रॉस मल्टीप्लाई किया, x = a by 4 sin थीटा आ गया. फॉर सेकंड मिनिमा अगेन ये पार्ट डिफरेंस शुड बी, दिस शुड बी लैम्डा बाय 2. पार्ट डिफरेंस मिनिमा के लिए आउट ऑफ फेज 180 डिग्री, 180 डिग्री मींस लैम्डा बाय 2, तो लैम्डा बाय 2 हो गया. तो यहां से सॉल्व किया तो आपको a sin थीटा = 2 लैम्डा मिल गया. तो सेकंड के लिए 2 लैम्डा. तो जनरल कंडीशन क्या हो जाएगी? फर्स्ट के लिए क्या मिला था हमें? a sin थीटा 1 लैम्डा, सेकंड के लिए 2 लैम्डा. तो जनरल कंडीशन क्या हो जाएगी? फॉर ns डार्क वी हैव a sin थीटा इज इक्वल टू n लैम्डा, n इज इक्वल टू 1 2 3 4. फर्स्ट डार्क के लिए 1, सेकंड डार्क के लिए 2, एंड व्हेन वेयर n बीइंग द इंटीजर एक्सेप्ट 0. 0 नहीं है यहां पे देखो. फॉर फर्स्ट सेकंड मिनिमा n इज इक्वल टू 1 एंड सो ऑन. a क्या है? स्लिट विड्थ है, और थीटा इज द एंगल ऑफ डिफ्रेक्शन. ठीक है, दिस इज ऑल अबाउट योर मिनिमा. All about your minima. Can you see full view? ये main है, यहाँ से देखो ये main है. तो क्या मैंने explain किया? Can you just recap the things? Condition तो ये याद रखनी है आपको. ये condition याद रखनी है, a sin minima की condition. N lambda आ रहा है ना? वहाँ पे देखो N lambda maxima के लिए था, bright के लिए था, याद है वहाँ पर? Difference is equal to N lambda for bright. Whereas यहाँ पर a sin theta is equal to n lambda for dark. थोड़ा रोल थोड़ा रिवर्स हो रहा है यहाँ पर. मिनिमा के लिए n lambda मिला, a sin theta is equal to n lambda, where a is the slit width, theta is the angle of refraction, n is the integer excluding zero, zero छोड़कर. 2 3 4 है ना? फर्स्ट डार्क के लिए 1 पुट कर दो n की वैल्यू, सेकंड डार्क के लिए 2 पुट कर दो. तो मेन पॉइंट क्या? इफ दे वांट यू द एक्सप्लेनेशन, जनरली क्वेश्चन इसमें राइट द कंडीशन आता है, बट एक्सप्लेनेशन करना है तो क्या करना है? फर्स्ट मिनिमा की क्या एक्सप्लेनेशन दिया मैंने, बोलिए फर्स्ट मिनिमा का एक्सप्लेनेशन. कैन यू रिवाइज समबडी? बोलिए फर्स्ट मिनिमा का कंडीशन रिवाइज कर सकते हैं समबडी? व्हाट आई टोल्ड यू टू रिमेंबर दिस, इफ दे आस्क यू द, इफ दे आस्क यू द एक्सप्लेनेशन यू हैव टू.
you have to explain it. बोलिए फर्स्ट में इनमें के लिए क्या बताया मैंने, स्लिट विड्थ को दो पार्ट में डिवाइड कर दो. फर्स्ट हाफ में कोई पॉइंट होगा उससे सेकंड हाफ में करेस्पॉन्डिंग पॉइंट होगा ए बाई टू पर डिस्टेंस पर, जिसकी वेव जिन दोनों की वेव आउट ऑफ फेज 180 डिग्री मिलेगी, कैंसलिंग इफेक्ट हो जाएगा और वहां पर डार्क पॉइंट फर्स्ट मिनिमा मिलेगा ना. तो कंडीशन आ गई थी ए इक्वल टू ए साइन थीटा इक्वल टू 1 लैम्डा, मतलब हमने पार्ट डिफरेंस निकाल लिया था ए बाई टू साइन थीटा, उसको लैम्डा बाई टू से इक्वेट कर दिया बिकॉज वी आर डीलिंग विद द मिनिमा. तो ये आ गई. और सेकंड मिनिमा के लिए फोर पार्ट में डिवाइड किया हमने स्लिट को ए बाई फोर ए बाई फोर ए बाई फोर. तो फर्स्ट की इंटेंसिटी सेकंड ने कैंसिल की और सेकंड की इंटेंसिटी थर्ड की फोर्थ ने कैंसिल की. फर्स्ट की सेकंड कैंसिल करेगा और थर्ड की फोर्थ. ठीक है, तो डिस्टेंस कितना हो जाएगा किस दो पॉइंट के बीच में, ए बाई फोर लेना है फर्स्ट का, फर्स्ट फर्स्ट वन फोर्थ जो पार्ट है स्लिट का उसके सेकेंड वन फोर्थ के पार्ट में कोई करेस्पॉन्डिंग पॉइंट होगा जहां पर फेज डिफरेंस 180 डिग्री मिले, उनका आउट ऑफ फेज मिलेगा. तो ए बाई फोर डिस्टेंस लेना है हमें यहाँ पर. तो कैन यू सी ए बाई फोर, तो एक्स इज इक्वल ए बाई फोर साइन थीटा और मिनिमा के लिए लैम्डा बाई टू से फिर से इक्वेट किया तो यहाँ पे टू लैम्डा आ गया, एन एथ के लिए एन लैम्डा आ जाएगा. ठीक है, क्लियर टू एवरीवन? ये आपको एक्सप्लेनेशन देना है, पूछा है तो कैसे लिखना है, अदरवाइज यू हैव टू रिमेंबर दिस फॉर द डायरेक्ट फार्मूला. बोर्ड एग्जामिनेशन में डायरेक्ट फार्मूला मिल जाता, डायरेक्ट फार्मूला का क्वेश्चन मिल जाता है. तो दिस इज स्लाइटली डिफरेंट फ्रॉम इंटरफेरेंस. यहाँ पर मैं आई एम नॉट टीचिंग यू फर्दर बिकॉज दिस यू शुड बी एबल टू डाइजेस्ट इट. मिनिमा वाला मैक्सिमा वाला फिर इजी हो जाता है. बोलिए क्लियर है नॉट? क्या है मिनिमा की बोलिए डिफ्रेक्शन में कंडीशन बताइए क्या है मिनिमा इज. How do we get the first minima? बोलिए how do we get the first minima? By dividing the slit into equal parts. First की intensity second वाला cancel कर देगा. All part corresponding point रहेंगे a by two distance पर. Out of phase lambda by two मिलेंगे. How do we get the second minima? It will be divided into four equal parts. A by four, A by four, A by four. और one की intensity first part की second part cancel करेगा and third की fourth because they will find one point in the second one fourth of the slit which will be meeting the wave out of phase 180 degree. है ना, तो cancel होते जाएंगे उस point पे सारे. कोई ना कोई point आके उस intensity को cancel करेगा. तो यहाँ से a बाई फोर में a बाई फोर है यहाँ पर, है ना, तो साइन थीटा फिर से वही फॉर्मूला लगाया. ये एंगल थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा, डैश हो जाएगा यहाँ पे ना. दिस विल बी एट हायर एंगल. यहाँ पर देखो एंगल इंक्रीज करना पड़ेगा, ये हायर एंगल पे डैश कर देते उसको. दिस द एंगल ऑफ डिफ्रेक्शन फॉर सेकेंड मिनिमा. तो दे विल बी कीप ऑन इंक्रीज, थीटा विल कीप ऑन इंक्रीजिंग. हायर ऑर्डर यू गो, फर्स्ट मिनिमा के लिए थीटा कम होगा, सेकंड मिनिमा के लिए थीटा विल बी फर्दर मोर, थर्ड के लिए फर्दर मोर. तो थीटा विल कीप ऑन चेंजिंग फॉर डिफरेंट मिनिमा. शैल आई स्टॉप इट हियर? ये सफिशिएंट हो गया आपके लिए? मैक्सिमा की हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे. कैन यू स्कूल नॉट अब दिस इज डन? यस सर, यस सर. ये हमने थोड़ा इंट्रोडक्शन पार्ट देखा था और सेंटर ऑफ द स्क्रीन इज कॉल्ड सेंटर मैग्नम. थैंक यू सर. एनीबडी हैज एनी अदर प्रॉब्लम? सो टुडे व्हाट मेजर टॉपिक वी डिड, डिफ्रेक्शन का फर्स्ट डिफ्रेक्शन वी हैव स्टार्टेड एंड देन डॉप्लर इफेक्ट वाज डन एंड इंटरफेरेंस के जो पॉइंट इंटरफेरेंस के नुमेकर. सो कीप रिमेंबरिंग दैट फार्मूलाज.
पार डिफरेंस, फेज डिफरेंस, इंटेंसिटी, इंटरफेरेंस, और यहाँ पर इंटेंसिटी का फार्मूला नहीं है, ओनली कंडीशन फॉर मिनिमा एंड मैक्सिमा है, दैट्स ऑल, नो रिलेशन फॉर इंटेंसिटी इन डिफ्रेक्शन विल बी देयर. एनीथिंग यू वांट टू क्लेरिफाई?